हुआ का NVR 8 चैनल का, जिसमें कि क्या लगा हुआ है कि हार्ड डिस्क खराब है इसका। तो ये है यहाँ पे आपका सिस्टम सेटअप दहुआ का NVR है ये 8 चैनल का। इसके अंदर में क्या प्रॉब्लम आ रही है कि इसका हार्ड डिस्क खराब हो गया है। हार्ड डिस्क खराब होने से क्या होता है कि बीप का साउंड करना शुरू कर देता है। आप जब तक अपने DVR या NVR में जो है वो हार्ड डिस्क नहीं लगाते हैं तब तक ये कुछ इस तरह का बीप का साउंड करते रहता है, जो कि इंसान को बहुत ही इरिटेट करता है। जहाँ शांति का घर होता है वहाँ पर भी मतलब बीप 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 टीटी टीटी करते रहता है, जिसके कारण लोगों को परेशानी होती है। तो हम आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहेंगे कि मात्र आप एक क्लिक करने से ही आपका जो बीप का साउंड है वो बंद हो जाएगा। ये कुछ बहुत बड़ी सेटिंग इसके लिए नहीं करनी है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास में पैसा नहीं है तो हार्ड डिस्क लगाना ज़रूरी है। आप इसको खुद से भी एक क्लिक में सही कर सकते हैं। बस इसके लिए आपको क्या चाहिए, बस आपका जो दहुआ का जो NVR या DVR है या फिर किसी भी कंपनी का CP प्लस का हो या फिर अदरवाइज और भी कंपनी होते हैं, उनके भी अगर आपको पासवर्ड पता है तो आप आसानी से इस बीप के साउंड को बंद कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आइए आपको हम अपने स्क्रीन पे लेकर चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नो राइट अवेलेबल लिख रहा है, नो डिस्क अवेलेबल लिख रहा है। ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले आपको ओके कर देना है। यहाँ पे भी आप नो डिस्क देख सकते हैं लिखा हुआ है और यहाँ पे भी नो डिस्क लिखा हुआ है। इसमें अभी हम कैमरा एक भी नहीं लगाए हैं। यहाँ चूँकि ये IP कैमरा है तो IP NVR है तो हम कैमरा अभी नहीं लगाए हैं। ठीक है, इसको हम सबसे पहले लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने का दो माध्यम है, या तो आप पैटर्न से पता कर लीजिए इस तरह से, अगर आपका पैटर्न है तो पैटर्न से खोल लीजिए, या फिर स्विच यूजर है तो स्विच यूजर में जाके पासवर्ड आपको पता है तो स्विच यूजर में, अगर आपको पासवर्ड पता है तो यहाँ स्विच यूजर में जाएंगे और यहाँ पे आप पासवर्ड डाल सकते हैं। तो हमें पासवर्ड नहीं पता है तो कोई बात नहीं, हम इसको पैटर्न से खोलेंगे ताकि तुरंत हो जाए। तो इस तरह से जो पैटर्न है इससे हम इसको खोल लिए हैं। ठीक है, अब हम जाएंगे इसमें कहाँ पे आपको जो है वो बटन बंद करना है बीप का साउंड। तो यहीं पे आप ऊपर में देखेंगे यहाँ पे डेट और टाइम दिखा रहा है, आपको ध्यान से देखिए, डेट और टाइम दिखा रहा है और यहीं पे एक घंटी का बटन दिख रहा है। आपको इस घंटी पे बस ऐसे क्लिक कर देना है। ये कुछ इस तरह से आपका बीप का साउंड देना बंद कर देगा। और यहाँ पे भी आप स्टेटस देख सकते हैं नो डिस्क ही दे रहा है। अगर हम इसे वापस इस घंटी को क्लिक कर देंगे तो ये वापस से बीप का साउंड देना शुरू कर देगा। जब आप हार्ड डिस्क लगा लें तो इसको आप इनेबल कर दीजिए। जब आपके पास में हार्ड डिस्क नहीं है तो इसको आप यहाँ से डिसेबल कर देंगे तो ये बीप का साउंड जो रेगुलर आते रहता है वो बंद हो जाएगा। और जैसे आप आपके फ़ोन में रिंग होता है और साइलेंट होता है, उसी तरह से NVR या DVR में भी साइलेंट करने का ऑप्शन होता है। तो कुछ इस तरह से आप अपने दहुआ का जो DVR है या NVR है आप वहाँ पे साइलेंट कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से जैसे आपके फ़ोन में रिंग और साइलेंट का ऑप्शन होता है, ऊपर से आप स्क्रॉल करते हैं तो घंटी वाला बटन पे दबा देते हैं तो आपका फ़ोन जो है वो साइलेंट हो जाता है, रिंग करना बंद हो जाता है। ठीक उसी तरह से आपको NVR DVR में भी कॉर्नर में ऑप्शन जो था हम उसको बस टच किए हैं और बीप का साउंड बंद हो गया है। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है दोस्तों? अगर आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम आपके लिए इसी तरह से छोटा छोटा मगर मोटा वीडियो लेके आते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टेक केयर, गुड बाय।